ये कुछ छोटे से साउंड इफेक्ट तुम्हारी नॉर्मल सी वीडियो को वायरल बना सकते हैं। आज की वीडियो में मैं तुम्हें 20 ऐसे पावरफुल साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जो तुम्हारी एडिटिंग को नेक्स्ट लेवल पे ले जाएंगे। इस वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि एंड में मैं तुम्हें फ्री डाउनलोड लिंक देने वाला हूँ। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो पहले तुम साउंड इफेक्ट सुन लो। तो अब बात करते हैं इन्हें डाउनलोड कैसे करना है। मैंने एक जी ड्राइव की लिंक बना दी है जिसे आप डिस्क्रिप्शन से जाके एक्सेस कर सकते हो और मेरे टेलीग्राम पे जाके वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।